तो रशियंस भी यहाँ बहुत हेल्पफुल है, और रशियंस भी समझते हैं। पीपल टू पीपल कांटेक्ट हियर in Russia is very good. Of course, governments everywhere bureaucracy and other things are there, rules are there, वो अलग चीजें हैं, लेकिन पर्सन टू पर्सन, पीपल टू पीपल बहुत ज्यादा प्रेम है बिटवीन इंडियन पीपल एंड द रशियन पीपल। बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट भी है। Hello everyone, welcome to Tappings Live, another episode. आज का जो एपिसोड है वो थोड़ी बहुत खुशी आपके सामने स्प्रेड करने के लिए है। कॉलेज के जो स्टूडेंट्स हमारे प्रोग्राम को देखते हैं वो ऑलरेडी इस बात को जानते हैं, ऑलरेडी वो हम लोगों को नीश कर चुके हैं कि इस प्रोग्राम को जल्दी से जल्दी लाइव लाया जाए। तो हियर इट इज। मैं आपके सामने इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा डॉक्टर रामेश्वर सिंह जी को और मोहन संभाजी को। मोहन संभाजी का लास्ट एपिसोड आप सबने देखा था। हमने बात करी थी किस तरीके से रशिया में एक बिजनेसमैन फंसे हैं और काफी ऐसी स्थितियां वहां पे उत्पन्न हो चुकी थी उनके लिए जो जिनसे निकलना थोड़ा बहुत मुश्किल था। लेकिन उस बात के बाद इस बात का जैसे ही पता डॉक्टर रामेश्वर सिंह जी को चला, डॉक्टर रामेश्वर सिंह जी वहां पर रशिया में एक इंडो रशियन फ्रेंडशिप, एक उनका एक एसोसिएशन है, उसे चलाते हैं। नाम भी बहुत शानदार है और काम भी बहुत शानदार है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि 3 दिन, जिन व्यूअर्स ने अभी तक ये नहीं देखा है, तो 3 दिन पहले ये एपिसोड आया था और 3 दिन के अंदर मोहन संभाजी अब एक नए रेजिडेंस में भी हैं, नए फ्रेंड्स के साथ भी हैं और अपने लोगों के बीच में हैं। आज जब मैं इनसे पहले बात कर रहा था तो ये बात मुझे बड़ी एक्साइटिंग लगी, क्योंकि हमारे लिए एक केस स्टडी है। क्योंकि जब तक हम यहाँ पे बताते हैं कि कोई भूखा है, किसी के कोई बीमार है, या सरकार से हम बात करते हैं कि ऐसा होना चाहिए, तो वो काम होते हैं लेकिन कब्र तक पहुंचने के बाद, और उसके बाद रिपेंटेंस होती है। लेकिन ये दिस इज अ केस स्टडी फॉर अस। और मैं आपको उसके साथ साथ बताना चाहूंगा कि डॉक्टर साहब, डॉक्टर रामेश्वर सिंह जी जेएनयू से निकले हुए हैं। तो this is a positivity that is coming out of that name, that institution. For quite a long time we have been hearing things that have not been positive, but here is a positivity. 3 दिन के अंदर होटल से मोहन संभाजी को एक तरह से जब उनको वहां से हटाया गया तो उनके लिए एक नई प्लेस का बंदोबस्त करना, उनको वहां पे कंफर्टेबल करना। तो ओवर टू यू डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल thank you very much. And because of this lockdown, we are not in our studios, we are just operating from our houses, and that is why there are not many people. Otherwise you would have seen the cluster over here thanking you. We have received messages, we have received WhatsApp after we got this news confirmed, and probably on the YouTube you would be seeing it. So thank you very much Dr. Saab, इस प्रोसेस को आगे करने के लिए। एंड मैं ये जानना चाहूंगा कि किस तरीके से आपको इसके बारे में पता चला, एंड देन how is it that you were able to make these changes or make these facilities provided to him? How were you able to provide these facilities in such a short span of time? कोविड का खतरा वहां पे भी होगा, कोविड की वजह से लॉकडाउन वहां पे भी होगा, इस सब के बावजूद आपने ये कैसे किया? मैं सभी श्रोताओं को नमस्कार, अभिनंदन करता हूं। मॉस्को से एक दिशा जो आपने कहा, रूसी भारतीय मैत्री संघ मॉस्को में जो काम कर रही है, तो वो भारत और रूस के बीच में जो भी सांस्कृतिक, सामाजिक जो भी कार्य हो रहे हैं उसमें हम भाग लेते हैं। और उसमें हमारा काम ये भी है, जो हमारे भाई, हमारे देशवासी यहाँ पर आते हैं, तो उनको भी अगर कोई प्रॉब्लम होती, जब प्रॉब्लम होती है तो हम उनके सामने आते हैं और जरूर जो कर सकते हैं वो करते हैं। और जब संभाजी के बारे में पता चला, मोहन जी के बारे में, ऐसा है, हमारे बड़े अच्छे मित्र हैं, कलीग हैं, भाई हैं, मिस्टर बीपी सिंह, उनको उसे पप्पू के नाम से जानते हैं, उनके संपर्क में आए और फिर उन्होंने हमको बताया कि भाई ऐसा हो गया है, तो अपने भारतीय भाई हैं, आए हुए हैं
और उनको इस टाइप की प्रॉब्लम हो रही है। तो हम लोग कहा भाई आप क्या करोगे अगर अब अच्छा इस समय बहुत ही इतना लोग नहीं चाहते कि कोई बाहर के लोग आपके पास आए। लॉकडाउन का मतलब तो यही है। एब्सोल्यूट। तो लेकिन दूसरी तरफ ये था कि अब वो जाएंगे कहाँ। और फिर भाई साहब से बात हुई, उन्होंने कहा नहीं मैं तो 40 दिन से बाहर निकला ही नहीं हूँ। तो मैं करीब जब भी आप 40 दिन से चाहे 2 दिन से न निकले हों, लेकिन अब आपके लिए तो कुछ करना ही पड़ेगा। तो इनसे बात हुई कि आप आ जाइए, इनको कुछ आपका इंतज़ाम किया जाएगा। तो बल्कि इन्होंने ही 1 दिन के लिए बैकआउट कर लिया, कहा कि नहीं आज नहीं, हम कल आते हैं। हम कहा बिल्कुल आइए, क्योंकि हम लोग कहीं बाहर नहीं निकल रहे हैं और जाने का कोई वो नहीं है कि लॉकडाउन है। तो 24 आवर्स एनी टाइम जब भी आप कहें, आप बिल्कुल आएँ और आपका स्वागत है। तो तब से यहाँ पर हैं और मोहन जी बहुत ही अच्छे इंसान भी हैं। बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही नॉलेजेबल हैं। इनसे हम लोग सीख ले रहे हैं। तो इसमें कोई बहुत बड़ी चीज़ हमने नहीं की है, वही की है जो एक आदमी को करना चाहिए। सर नहीं, जी। बड़ी बात तो इसलिए है कि हम लोग जब छोटे थे, हम लोग अपने शहरों में मोहल्लों में रहते थे, तो वहां पे एक बड़ा, अब लोगों को थोड़ा अजीब सा लगता है आजकल के लोगों को, लेकिन हम लोगों को बड़ा एक बहुत बड़ा दायरा होता था फैमिली का। वो फैमिली आपके घर की चार दीवारियों से हटके होती थी। मोहल्ले में जो बड़े भाई साहब होते थे वो भाई कहलाए जाते थे, दीदियां कहलाई जाती थी, और बड़ी खुशी होती थी जब, डर भी लगता था उनसे कि मोहल्ले में कहीं कुछ उल्टा सीधा काम करते हुए अगर आप पकड़े गए तो वो आपको घसीट के घर तक ले आएंगे। और कहीं कुछ प्रॉब्लम होती थी, घर वालों से पहले आप लोग उनको जाके बताते थे। तो एक बड़ी फैमिली होती थी। उस फैमिली का एक जब एग्जाम्पल मिलता है आपके सामने, क्योंकि बहुत कम हो गया है, पर वो एग्जाम्पल जब आपके सामने मिलता है ना, तो वो एक खुशी जो होती है, उस खुशी की लहर हर एक पे जाती है। इट इज फॉर अस टू शो कि ऐसा होता था। ये एक एग्जाम्पल हमारे लिए आ जाता है। सो इट इज वंडरफुल थिंग। अपार्ट फ्रॉम दैट, जब हम, but we are also we have been telling people that it is not just US, it is not just Europe that you can go after your studies. ज्यादातर तो बिजनेसेस की ओर ओरिएंट करने की कोशिश है आज की डेट में, जिस टाइम पे इकोनॉमिक कंडीशंस इंडिया की खराब है। हम लोग बच्चों को ओरिएंट करना चाहते हैं कि आप लोग जॉब्स किससे ज्यादा बिजनेसेस की ओर भी जाएं, देखें उधर की तरफ भी, या नए जॉब्स की तरफ जाते हैं। तो उनको बताया जाता है कि रशिया was a particular place wherein quite a lot of people have moved out to, लेकिन एक एक उनके पास एक डर होता है, या आप बोलें एक रोड ब्लॉक जिसको हम मानते हैं लैंग्वेज को, या एक कहानियां जो आजकल जो अमेरिकन पिक्चर्स देख के थोड़ा बहुत सबके दिमाग में है कि नहीं, बहुत सेफ जगह नहीं है। तो आपके विचार से, अब आप हमारे सामने हैं, प्रत्यक्ष हैं, और वहां पे इंडो फ्रेंडशिप एक जोन चला रहे हैं। और दर्शकों को मैं एक बात और बता दूं कि ये जो इंडो फ्रेंडशिप एसोसिएशन सर चला रहे हैं, दिस हैज आल्सो बीन रिकॉग्नाइज्ड इन इंडिया रिसेंटली। यूपी के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी द्वारा इन्हें पुरस्कृत भी किया गया है। और ये इनकी ब्रांचेस, केवल अगर हम ब्रांचेस, ह्यूमन ब्रांचेस को माने, तो ह्यूमन ब्रांचेस इंडिया में भी कई जगह पर हैं। कई बिजनेसमैन भी हमारे आसपास हैं जिनके बिजनेसेस को हम जानते हैं, जैसे कि सिंपेक्स फार्मा, वो भी रिलेशन में है इनके, और दे हैव बीन हेल्पिंग पीपल ऑल अराउंड। बट ये हेल्प्स बहुत ज्यादा ब्लैंकेट के अंदर रही हैं, इसका बहुत प्रचार और प्रसार नहीं हुआ है। सो उसी को मानते हुए हम भावनात्मक तौर पर इस बात को डॉक्टर रामेश्वर जी से जानना चाहेंगे, और फिर मैं मोहन जी पे आऊंगा कि क्या अंडरस्टैंडिंग है, क्या अंडरस्टैंडिंग वो देना चाहते हैं लोगों को इस बारे में। तो डॉक्टर साहब, आप इस पर कुछ लाइट डालना चाहेंगे प्लीज। आपने इसके पहले हमारा बिल्कुल इमोशन टच कर दिया। हम एक बहुत छोटे से गांव से हैं। सुल्तानपुर हमारी डिस्ट्रिक्ट है यूपी में। और जो आपने एक इसके पहले एक स्टोरी बताई कि हमारे ज़माने में भी हम मतलब हमारे ज़माने में ही भी होता था कि कोई भी गांव के बड़े लोग कोई भी कान पकड़ के हैं हम कोई बदमाशी कर रहे हैं, वो एक चाटा मार सकता था। और किसी की हिम्मत नहीं के घर पे बताए क्यों, फिर कि पूरा गांव पूरा एरिया हम लोगों को सिखाया है, हम लोगों की परवरिश दी है और एक वो दी है। तो आज भी आप कितने भी कहीं चाहे जेएनयू चले जाएं, चाहे आप ऑक्सफोर्ड चले जाएं, चाहे मॉस्को चले जाएं, वो परवरिश तो हमेशा रहती ही है। वसुधैव कुटुंबकम की कि भाई एक दूसरे की मदद करिए। तो आज भी हम लोग वही कर रहे हैं।
दूसरी चीज, जब रूस के ऊपर आप आते हैं, रूस हमारा जो है आज नहीं, जब से हम स्वतंत्रता अपनी मिली है तब से हमारा मित्र है। और चाहे वो सोवियत संघ रहा हो, चाहे आज का रूस। और यहाँ पर किसी भी आप गांव में चले जाएंगे, किसी भी एरिया में चले जाइए, आपके एक छोटी बच्ची, एक बच्चा आपको इंडियन क्लासिकल डांस करता हुआ मिलेगा। आपको लोग इंडियन फिल्म देखते हुए मिलेंगे। और हम इसमें ज्यादा एक इतना बड़ा वो प्रोग्राम इस समिट में नहीं है कि हम राज कपूर जी को आप लीजिए, और जो उस जनरेशन के लोग हैं केवल राज कपूर, वो बहुत बड़े हमारे ब्रांड एम्बेसडर, हमारी दोस्ती को बढ़ाने में बहुत बड़ा काम किए हैं। वो आज उसका, आज की नई पीढ़ी भी वो जो है उसकी झलक आ रही है। आज भी आप हम इंडिया में जाइए, क्लासिकल मैं तो नहीं जानता था कि कुचिपुड़ी भी, कि इस टाइप के डांस भी होते हैं और भी क्लासिकल डांसेस हैं। यहाँ पर हमारे इंडियन जो है क्लासिकल डांसेस, हमारे इंडियन प्लेस, टैगोर जी को, प्रेमचंद जी को, राहुल सस्ताइन जी को, मतलब जो जिस लेवल का जो लिटरेचर का है उनको जानता है। जो छोटे बच्चे हैं वो इंडियन डांस करते हुए मिल जाएंगे, वो कहीं भी ऐसा इतना प्यार आपको नहीं मिलेगा। और जहाँ तक ये सेफ्टी की बात, मोहन जी हमसे अच्छा बताएंगे, क्योंकि अगर मैं बताऊंगा तो लोग कहेंगे मैं वहां रह रहा हूँ, वहां की पढ़ाई कर रहा हूँ। या बहुत ही खूबसूरत जगह है, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही क्लीन, और लोग बिल्कुल दिलेर हैं। आप जाइए, वैसे आपके सामने जब अच्छे जो कोई दोस्त बनता है रशियन, सही सही दोस्त बनता है, बिल्कुल इनका दिल एकदम भारतीय है। धन्यवाद। जी बहुत अब बहुत मोहन जी धन्यवाद। इसके बारे में मोहन ज्यादा बताएंगे, क्योंकि मैं मोहन ज्यादा जी पे सिक्योरिटी और सेफ्टी के बारे में नहीं बताना चाहता। मोहन जी पे मैं आता हूँ। जी। मोहन जी, आप वहाँ पे रशिया के साथ काफी बिजनेस टाइज में भी रहे हैं, आपके रिलेशंस भी रहे हैं, और आज जब ये हम बात कर रहे जी। हैं इस कोविड-19 की जो समस्या हुई है, यू आर स्टक देयर, हाँ। एम्बेसी से आपके रिलेशंस पहले भी रहे यस। होंगे, और अब आप हम जी। बात कर रहे हैं सोशल सेगमेंट की, सोशल दायरे की बात कर रहे हैं। तो ये आप जी। कैसे रेट करना चाहेंगे? और रेट एक गलत वर्ड है, मैं क्योंकि और कोई शब्द मुझे अभी मिल नहीं रहा है। अंग्रेजों ने बहुत ही कम शब्दों का डिक्शनरी में उपयोग किया है, हमारे पास तो बहुत सारे शब्द है। अगर मैं हिंदी में बात करूं तो आप कैसे बताना चाहेंगे कि एक ड्यूटी और प्रेम के बीच में जिस जहां आप फंसे या जहां आप तरे हैं, उसकी मैं अब आपसे बात जानना चाहूंगा प्लीज। देखिए, इसमें कोई रेटिंग देना तो इम्पॉसिबल है, क्योंकि ये इतना है कि बिल्कुल दिल से बात है और दिल से दिल जुड़ने वाली बात है। जो पिछला मेरा इंटरव्यू हुआ था आपके साथ में, तो उसके अगले दिन ही जिस होटल में मैं रह रहा था, तो होटल वालों ने बोल दिया कि अब हम बैंकरप्ट हो रहे हैं, हम होटल नहीं चला सकते, हम होटल बंद कर रहे हैं। तो अब अ, तो अचानक अब फिर मैं सोचा कि अब क्या करेंगे, कहाँ जाएँगे? तो रशियंस ने, जो होटल का रशियन स्टाफ था, उन्होंने भी बहुत सपोर्ट किया। उन्होंने बोला कि कोई बात नहीं, आप चाहें तो आप हमारे घर चलिए, अच्छा। आप हमारे घर में रह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप हमारे साथ चलिए, अच्छा। आप हमारे घर में रहें। वंडरफुल। तो अब जब आदमी डूबने लगता है या मरने लगता है, वो चारों तरफ हाथ पैर मारता है। तो फिर हम संपर्क में आए, जो इनके भाई साहब हैं, डॉक्टर रामेश्वर जी के, जिनका आपने मेंशन किया था, सिंपेक्स फार्मा, हम्म। जिनका आपका सिडगुल में फैक्ट्री है। हम्म। तो उनके संपर्क में आए, तो उन्होंने एकदम से बोला, कहते अरे हमारे भाई साहब हैं, उनसे कांटेक्ट कीजिए, वो कुछ ना कुछ करेंगे, मदद, कुछ रास्ता निकालेंगे। तो मैंने डॉक्टर रामेश्वर जी को फोन किया, और इन्होंने तुरंत बोल दिया कि हमारे एकदम साथ वाला फ्लैट अभी खाली पड़ा हुआ है, क्योंकि जो इस फ्लैट में रहते हैं वो कोविड की वजह से कहीं और फंस गए हैं। तो आपके लिए हम ये फ्लैट खोल देते हैं, आप इस फ्लैट में आ जाइए और अपना घर समझ के रहिएगा। और वाकई में डॉक्टर रामेश्वर जी और इनका परिवार बिल्कुल मुझे अपने फैमिली मेंबर की तरह रख रहे हैं, और मतलब जो पॉसिबल ध्यान रखा जा सकता है, और मतलब
शब्द कम पड़ रहे हैं मेरे पास. There are no words to describe the No, I the can help, completely the understand, sir. assistance. I can completely understand. In fact, sorry, मेरे आंखों में आंसू आ गए. No, this is बोलते हुए. This is a wonderful story, sir. This is a wonderful case study, and I have been saying कि एक बहुत ही अहम काम हुआ है आज. ये सिर्फ ऐसा नहीं कि आपको रहने की जगह दी है, लेकिन एक पैक्ट जो है इंडो फ्रेंडशिप एसोसिएशन ने बनाया है, एंड वी फ्रॉम टैपिंग कैन हैप्पीली से mental support and the strength. एब्सोल्युटली सर, उसी के बारे में बात हो रही थी लास्ट टाइम. दैट इज व्हाट वी वर टॉकिंग अबाउट कि जगह की बात ठीक है, वो बात अलग है, लेकिन एक आपको सेंस ऑफ सिक्योरिटी जो होता है वो आपको प्रेजेंट करना चाहिए. वो कहीं ना कहीं से आपको मिलना चाहिए. जहां से आपको मिलता है वही आपका घर है. तो ये दिस इज ट्रेमेंडस. तो रशियंस भी यहाँ बहुत हेल्पफुल है, और रशियंस भी समझते हैं. People to people contact here in Russia is very good. Of course, governments everywhere bureaucracy and other things are there, rules are there, वो अलग चीजें हैं. लेकिन person to person, people to people बहुत ज्यादा प्रेम है between Indian people and the Russian people. बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट भी है. शायद इसी वजह से मैं इतने सालों से रशिया के साथ ही बिजनेस कर रहा हूँ और यहीं ट्रैवल करता हूँ, और किसी और दूसरी कंट्री में जाने का भी नहीं सोचता हूँ. चलिए सर, आपने तो बहुत इमोशनल लेवल पे इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को ला दिया है, तो एक हल्की सी थोड़ा सा ड्रिफ्ट करना चाहूंगा मैं. तो डॉक्टर साहब, अगर आपसे मैं जानना चाहूंगा, जब आप पहली बार रशिया आए तो कुछ इवेंट्स हुए होंगे आपके साथ जब आप पहली बार रशिया आए, और जब आपने पहली बार अपना वहां पे स्थायित्व बनाना शुरू किया. हाउ वाज इट? कैसे आप मतलब कोई ऐसी खुशी, कोई ऐसा एक इंसिडेंस जो कि आप शेयर करना चाहें, कोई लाइट मोमेंट? देखिए, हम लोग तो, मैं यहाँ पर आया 82 में, करीब 40 साल हो रहे हैं. उस समय का देश एक दूसरा था, सोवियत संघ था, सोवियत यूनियन, और आज हम रूस में रह रहे हैं. टूटने के बाद आज रूस में रह रहे हैं. तो दोनों में जमीन और आसमान का अंतर था. और उस समय भी जब हम लोग यहाँ आए तो बिल्कुल हम तो स्टडी के लिए आए थे, बिल्कुल अपने बच्चों की तरह ये लोग मानते थे. अपने बच्चों मतलब एक भी हमारी जो इंडिया की जो स्टूडेंट्स थी, बच्चियां थी, अगर वो सूट में अपना इंडियन ड्रेस में बाहर जाती थी किसी शॉप में, उसमें थोड़ी प्रॉब्लम होती थी खाने पीने की, कि हर जगह लाइनें लगती थी. तो उनका इंडियन वो देख करके, या तो बिंदी देख करके, वो तुरंत उनको लाइन के आगे कर देते थे. आप पहले ले लो सामान. तो ये इज्जत आज से, इसलिए मैं जो कह रहा हूँ, वो हमारी ये इज्जत एक दूसरे जो देश के लोगों से बहुत ही पुराने समय से है. इवन सोवियत संघ ने उसके पहले से भी है. आप अगर देखें कि यहाँ पर रामायण का जो है ट्रांसलेशन हो चुका है रशियन में. यहाँ पर रामायण का प्ले होता था. हमारे यहाँ के रशियन राम हैं, जिनका स्वर्गवास हो गया, पेचनिकव जी, वो पद्मश्री, उन्होंने 30 साल तक रामलीला का मंचन कराया यहाँ पर. तो उनके ऑनर में, उनके याद में, कि उनका वो चलता रहे. 30 साल बाद हम लोगों ने फिर से, दिशा ने मिल करके, कि भाई ये एक बहुत बड़ी चीज थी जो बंद हो गई, उसको हम फिर से नवयुवकों को ले करके और एक नए रामलीला का मंचन चालू कराया. और धन्यवाद यूपी सरकार को, योगी जी को, और अयोध्या संस्थान के डायरेक्टर वाईपी सिंह को धन्यवाद देना चाहता हूँ. उन्होंने हमको प्रमोट किया और ये करने के लिए उत्साहन दिया, और हमारी एम्बेसी ने भी बहुत साथ दिया इसमें. तो सर, तो इससे अगर हम दिखाते हैं अपना कल्चर, रामायण, महाभारत, इस टाइप की चीजें, तो लोग उसको और अच्छी तरह से समझते हैं हमको. सर, आपने बहुत अच्छी बात कही कि ये कल्चर है, दिस इज अ पार्ट ऑफ हिस्ट्री, दिस इज नॉट माइथोलॉजी.
which is being brought in by You are right. different people. This is a part of culture. This is what we are. This is what we have to be. Even if we have spoiled ourselves, this is what we have to be. यही हमको बनना है. अगर हमने अपने आप को Absolutely right. खराब भी कर लिया है, तो ये हमारी पहचान थी. हमको यहाँ तक पहुंचना है. लेकिन सर, आप भी जेएनयू से हैं. आप वहां पे रामायण का वापस मंचन कर रहे हैं, उसको एज अ हिस्ट्री लोगों के सामने ला रहे हैं, अपनी पहचान आगे ला रहे हैं. यहाँ पे आजकल जेएनयू के स्टूडेंट्स रामायण के खिलाफ डंडे लेके चल रहे हैं. मोहन जी तो हिंदुस्तान में रह रहे हैं, वो बता सकते हैं आपको कि दिल्ली के सड़कों पर झंडे किस लिए निकलते हैं. कई इतिहासकार इस समय ऐसे हैं जो उन्हीं स्टूडेंट्स की भीड़ को अपने पीछे खड़ा करके राम को बिल्कुल नेग्लेक्ट कर देते हैं. बोलते हैं कि भाई राम कर रहे हैं जी. तो आप क्या बोलना चाहेंगे, क्या उनको बताना चाहेंगे, और क्या प्रेजेंट करना चाहेंगे? जेएनयू की कहानी पहले भी ऐसी थी क्या? बिल्कुल नहीं थी. जेएनयू एक बहुत ही धर्मनिरपेक्ष एक ऐसी संस्था है, ऐसा इंस्टीट्यूशन था कि वहां पर रूरल एरिया के लोग आकर के वहाँ शिक्षा पाई और एक अच्छे काम कर रहे हैं. आप जितना देखिए, आज के हमारे चाहे डिफेंस मिनिस्टर हैं, आज के हमारे जो है फॉरेन मिनिस्टर हैं, और इतने आईएएस पीसीएस इतने लोगों को दिया जो देश के लिए काम कर रहे हैं. कुछ समय होता है, मेरे ख्याल से कुछ समय होता है, कुछ उसमें बदलाव आता है. अब तो हम ये चीजें आपको बता रहे हैं 20 से 25 35 साल पहले की. कुछ बदलाव आते हैं, कुछ नई चीजें हैं, और इस समय का मैं इसमें कोई कमेंट नहीं दे सकता क्योंकि बहुत ज्यादा इसमें हमारा नॉलेज नहीं है क्या वहाँ हो रहा है. हम भी जैसे आप सुन रहे हैं, देख रहे हैं, हम भी वहीं से देख रहे हैं. बड़ा दुख होता है. उनको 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 राम से उनको शिक्षा लेनी चाहिए. हम यहाँ पर आकर के बताते हैं कि बच्चों को यूथ को और बच्चों को दिखाइए रामलीला कि भाई क्या होता है, बहन क्या होती है, पत्नी क्या होती है, समाज क्या होता है, राजा क्या होता है. राजा मतलब आज का प्रेसिडेंट क्या होता है, कैसे वो करता, उसके सेंस में हम ले आते हैं, उसको धर्म से नहीं जोड़ते. बिल्कुल बिल्कुल सही बात कह तो रहे हैं सर. आज ये रशिया में आप ये समझ सकते हैं कि जब मैं कह रहा हूँ कि ये 60 में चालू हुआ यहाँ पर रामलीला का मंचन, कैसे कम्युनिस्ट लोग ने अगर वो धार्मिक मानते तो वो तो उनको कुछ भी करने को न देते. उस समय जो है रामलीला 60 में चालू हुआ, और उससे इतनी के लिए आज भी लोग रामलीला के बारे में यहाँ जानते हैं. तो उसमें ठीक है, आज हम ज्यादा उस पर सोशल मीडिया आ गई है और चीज आ गई आपके थ्रू. कल लोग जानना चालू हो जाएंगे कि भाई रामलीला भी होता है वहां पर. उस समय नहीं था ये सब. आज 60s में नहीं था, बस उतने उसी दायरे में बंद था. लेकिन तब भी जो है यहाँ पर चाहे आप जेएनयू की बात कर रहे हैं, चलो वहां भी कम्युनिस्ट माइंडेड लोग ज्यादा हैं, लेकिन यहाँ तो पूरे कम्युनिस्ट थे जो उन्होंने उसको मंचन करने के लिए बढ़ावा दिया कि आप करिए, उसको ट्रांसलेट कराया. 40 में ऑलरेडी जो है 42-50 तक डॉक्टर बरानिकम ने पूरे रामायण को तुलसीदास के रामायण को पूरा उन्होंने ट्रांसलेट किया है. एब्सोल्युटली तो सर. दिस इज व्हाट ये आप किस सेंस में लेना चाहते हैं? हाँ, ये सच्चाई है जो आप बता रहे हैं. ये सच्चाई है. सच्चाई को एक प्लेटफॉर्म पे रख के आगे पेश किया जाता था. इसको अगर मैं समझूं तो एक सच्चाई को आपकी तश्तरी पे रख के आपके सामने रखा जा रहा था 60s में, जब हम रशिया की बात करें. अभी जो जेएनयू में हो रहा है उसमें सिर्फ नेग्लेक्शंस और अकर्मण्यता का दौर है. उस अकर्मण्यता में कौन हीरो किस वजह से बन जाए कह नहीं सकते. मैं दूसरी बात पर आना चाहूंगा. सर, आप हमारे साथ में हैं और मोहन जी हमारे साथ में. मोहन जी टेक्निकल चीजों में काफी नॉलेज रखते हैं. उनके बिजनेसेस का फोरम है और मैं खुद मैकेनिकल इंजीनियरिंग के बैकग्राउंड से हूं. तो सर, ये बोला जाता था हमारे समय में कि इफ इट इज डिफिकल्ट गिव इट टू इंडियंस, इफ इट इज इम्पॉसिबल गिव इट टू रशियंस. कहां तक सच है सर? और क्या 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 आज के दौर में इंजीनियरिंग को इंडिया में ट्विस्ट कितना होना पड़ेगा वहां तक पहुंचने के लिए? कह सकता हूं कि सोवियत यूनियन और रशिया, इन्होंने बहुत ज्यादा एम्फेसिस दिया ऑन एजुकेशन एंड टेक्निकल एजुकेशन एंड रिसर्च इन ऑल टाइप्स ऑफ फील्ड्स. यहाँ पे इतनी ज्यादा अपॉर्चुनिटीज हैं
किसी भी फील्ड में रिसर्च करने के लिए, इनका रशियंस का सिर्फ एक प्रॉब्लम है, इनको मार्केटिंग करना नहीं आता, इनको एडवर्टाइज करना नहीं आता। लेकिन इनको ये इनके पास इतना टैलेंट है और इतना नॉलेज है, लेकिन ये उसको ठीक से आगे प्रोजेक्ट नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ के जितने इंस्टीट्यूट्स हैं और कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज हैं, they are at a different level, you can say. तो कितना टाइम लगेगा अगर इंडियंस की हम बात करें? तो आई एम नॉट कंपेयरिंग अगेन, मैं जानना चाहता हूँ कि जिस तरह से एजुकेशन आपने देखिए हिंदुस्तान में देखी है। देखिए, ये कहना बहुत मुश्किल है। ये चीज आपका 2-4 साल 5 साल में भी हो सकता है, अगर कोई इसको करने वाला हो, अडॉप्ट करने वाला हो। और ना करो, इसको ठीक डायरेक्शन में नहीं ले जाओ, तो आपके लिए 1 जन्म 2 जन्म तो क्या, मतलब 10 जन्म भी निकल जाए तो भी ये नहीं हो सकता। तो अभी इफ कहने का इफ मतलब देयर है, इज अ विल एंड इफ देयर इज कभी समबडी हु नहीं, अभी जिस डायरेक्शन में हम लोग मूव कर रहे हैं एज फार एज आवर एजुकेशन इज कंसर्न, सो दैट डायरेक्शन इज नॉट राइट, कैन आई से सो? टेक्निकल एजुकेशन well, I think so. I mean, काफी कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर में भी कमी है हमारे यहाँ एजुकेशन के लिए। और जी, सॉरी मेरा बैटरी लो हो गया था तो ओके, कैन यू हियर मी? आई कैन हियर यू, आई कैन हियर यू। तो या सो आई आई थिंक वी हैव टू इम्प्रूव ऑन आवर इंफ्रास्ट्रक्चर, क्योंकि जैसे यहाँ पे अगर कोई इंजीनियरिंग कॉलेज है, तो इफ इट इज रिलेटेड टू एविएशन फॉर एग्जांपल, तो आपके एविएशन इंस्टीट्यूट के अंदर कम से कम 20 दर्जन आपके एयरक्राफ्ट रखे हुए हैं। और अगर कोई स्पेस इंस्टीट्यूट है, तो स्पेस इंस्टीट्यूट में आपके सैटेलाइट्स ऐसे पड़े हैं, वहां बच्चों को दे देते हैं कि भाई डिसमेंटल करो इसको। अगर कोई इंजिन्स के ऊपर है, एयरक्राफ्ट इंजिन्स के ऊपर है कोई, तो हाँ हर टाइप के दर्जनों इंजिन्स पड़े हुए हैं कि आप जो मर्जी करो उसके साथ में। तो इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर आई डोंट थिंक ओवरनाइट इट कैन बी क्रिएटेड एनीवेयर। इट इज फिजिकली इम्पॉसिबल। अगर आप चाहो भी तभी आप नहीं कर सकते हो। नहीं, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। अगर मेरे तो कॉलेज के मेरे कलीग देख रहे हैं इस बात को, तो ये इसका जवाब देना बहुत बहुत मुश्किल है, क्योंकि मैं इंडिया से भी उतना ही प्रेम करता हूँ, उतना ही चाहता हूँ, और रशिया को भी मैं उतना ही जानता हूँ। तो नहीं, आप बिल्कुल सही बात कह रहे हैं। आपने जो बात कही है, अगर मेरे कलीग्स इसको देख रहे हैं, या मेरे साथ जो स्टूडेंट्स पढ़ते थे, उन्हें याद होगा मैकेनिकल वर्कशॉप में हम लोग कैसे छुप छुप के लेथ मशीन के ऊपर जाते थे, कहीं बिगड़ ना जाए। दिस इज ये बहुत अच्छा। मैं वापस आना चाहूंगा। हाँ, तो प्लास पेचकस दे देते हैं, तोड़ो, अगर तोड़ सकते जो करना है करो। मैं वापस आना चाहूंगा डॉक्टर साहब के पास। डॉक्टर साहब, रामायण की बात हुई, किस तरीके से रामायण को आप लोग उसका मंचन कर रहे हैं। यहाँ पे भी, हिंदुस्तान में भी बहुत ही फेमस धारावाहिक रामायण हुआ करता था, जो DD1 पे चला था। उसके बाद इट वाज स्टार्टेड बैक अगेन, और 77 millions is something that is being talked about. I do not know the numbers, please do not quote me on the numbers, but the idea of this particular conversation is कि ये numbers बहुत बड़े थे जो लोगों ने देखा, व्यूअरशिप बहुत बड़ी थी, दर्शक बहुत बड़े थे। हमारे आसपास जो लोग हैं, वो उस समय फिर से वही दौर चला कि जिस समय रामायण शुरू हुई, लोग अपने घर में बैठे थे, सब्जियां पहले बन जा रही थी, खाना पहले बन जा रहा था, परोसा बाद में जा रहा था। तो सर, रामायण रशिया में होना अपने आप में एक बहुत बहुत ही सुंदर आपने बात कही है। दिस इज गोइंग टू बी द गोल्डन पॉइंट ऑफ दिस पर्टिकुलर कॉन्वर्सेशन। क्या हम कोई तरीका है या कोई ऐसे रिकॉर्डिंग्स हैं जिससे हम अपने दर्शकों को दिखा सकें कि किस तरह से दिशा ने वहां पे वापस रामायण का मंचन किया, जो एटलीस्ट पीपल कैन सी, या आपके लिंक्स में अवेलेबल हो? ईदर वी वुड गो अहेड एंड मेक श्योर दैट दोस लिंक्स आर अवेलेबल।
देखना चाहते हैं जी कि किस जी तरीके से मैं यहाँ आपको का राजा वहां मैं आपको लिंक उतनी अच्छी तो उतना प्रोफेशनल कैमरे से नहीं खींची गई है, लेकिन मैं जरूर आपको लिंक भेजूंगा, तो आप लोग जरूर उसके, आपका कमेंट, आपका जो सुझाव बड़ा अच्छा रहेगा जी कि उसमें हम और क्या क्या कर सकते हैं। सब बिल्कुल यंग बच्चे हैं जो कर रहे हैं, 20-22 इंचे हैं जो उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और वहाँ पर जो भी देखे, जो भी किए, लोगों को बहुत पसंद आया है। वो भी फर्स्ट रामलीला का मंचन जो हमने किया, वो भी अयोध्या में जाकर के 2018 में अयोध्या में जो दूसरा दीपोत्सव था। और मैं इसके लिए धन्यवाद फिर से आपके जरिए करना चाहता हूँ डॉक्टर योगेंद्र प्रताप सिंह को। वो डायरेक्टर हैं अयोध्या संस्थान के, उन्होंने आमंत्रित किया, हम लोग ने विश्वास किया कि इतने बड़े मंच पे हम लोग कर सकते हैं। तो ये भी बहुत बड़ी चीज है कि किसी के ऊपर विश्वास भी करना बहुत बड़ी चीज है, कि लेट डाउन न करे आदमी, क्योंकि इतने बड़े जहाँ पर प्रदेश के मुख्यमंत्री बैठे हों, उनके सामने और के उसको प्रेजेंट करना है, तो मैं धन्यवाद कर, और सब ऊपर वाले की कृपा है। और मैं तो यही कहता हूँ कि सर्वधर्म को जो है, ये हमारा धरोहर है, और उसको बच्चों को दिखाएं, सबको, हर एज के लोगों को दिखाएं कि रामायण जो है वो सीखने की फिलॉसफी है, वो देखें। जी जी बिल्कुल। तो मैं, हम लोग प्रेजेंट उसको करते हैं कि ऐसे कि उसको, कि बच्चों को कैसे सिखाया जाए। आप यूरोप में आप जानते हैं आज के डेट में क्या हो रहा है, तो अजी इसीलिए उनको देखने में अच्छा लगता है। जो एक इवन बच्चों को नहीं, जो जो उनके माता पिता, उनको अच्छा लगता है, अरे ऐसा ऐसा उस समय का ये है ग्रंथ, उस समय के ये लिखा हुआ चीज है जो आज आज भी जरूरी है, आज भी हो रहा है भारत में, बिल्कुल हो रहा है भारत में, पूरा भारत में। आज भी गांव में जाइए, हर जगह आज भी वही है। नहीं हम आप बिल्कुल। शहर चले आए तो हर चीज भूल गए, तो लग रहा है कि हर चीज वैसे नहीं। आप जाइए डीप में, आप, हम लोग मॉस्को शहर में हैं, यहाँ एक कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, वो जैसे दिल्ली, जैसे बॉम्बे, वैसे मॉस्को। मतलब अगर देखें कि रेडिएशन, सब भाग रहे हैं इधर से उधर, जॉब के चक्कर में, पैसे के चक्कर में। लेकिन वही थोड़ा सा आगे चले जाइए, रूरल एरिया में चले जाइए, वहाँ आपको शांति मिलेगी। वहाँ आपको पानी पिलाने वाले मिल जाएगा, चाहे गुड़ के साथ पिलाएगा, प्यार से पिलाएगा, पूरा गांव इकट्ठा हो जाएगा। वही रशिया में भी वही है। आप थोड़ा सा मॉस्को से आगे निकलिए, आपको पूरा वही भारत का गांव दिखेगा। नहीं बिल्कुल सही बात है सर। समय हमारा समाप्ति की ओर है, लेकिन बहुत बहुत ही अच्छा, बहुत ही धन्यवाद। प्रेरणादायक हमें ये लगा। और जो आपने बात आखिरी में कही है कि बिल्कुल ये कल्चर है, ये इतिहास है, हम इसकी जिम्मेदार, हम जी इसके लिए गर्व कर सकते हैं। लेकिन ये केवल ये हिस्ट्री जरूर हुई यहाँ बिल्कुल पे, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो राम केवल हिंदुस्तान का होके रह गया। वो राम आज पूरे पूरे विश्व का है, जी उनका भी उस पर बिल्कुल उतना ही अधिकार है जितना हमारा है। और जहां तक बात है सीख की, तो सीख जी तो हर हर देश में आज की दौर पे बढ़ रही है। मैं बात करूंगा बिल्कुल जो न्यूज बिल्कुल हमको मिलती है रशिया में और यूरोप में, बच्चे किस तरीके से अब जानवरों की तरफ प्रेम की ओर जा रहे हैं। मैं ये नहीं कहूंगा कि वो सीख केवल यहाँ से है, वहां पे भी कई सीख है, उससे हमको सीखना पड़ेगा। एम्स्टरडेम में रास्ते पे बिल्कुल वो कुत्तों को नहीं बिल्कुल छोड़ते हैं, यू वो आर राइट। कुत्तों को उन्होंने अपना कुत्तों को पाल रखा है, खुद ही पालते हैं। दे आर नॉट जी स्ट्रे, जानवरों की तरफ उनका प्रेम है। लिविंग थिंग्स की जितनी भी, जो भी जीव जंतु है, उसकी तरफ उनका जो प्रेम भाव है और जिस एग्रेशन से वो उस प्रेम को निभाना चाहते हैं, शायद यही तो सीख हमारे भी रामायण की थी। शायद राम ने जो अपने बिल्कुल अपने राज्य में सर, बंद यही कह कराया। रहा हूँ, यही कह रहा हूँ कि हर जगह जहाँ जा रहे हैं कुछ सीखना चाहिए, कुछ अच्छी चीजें हैं, एक ही जगह नहीं है केवल हमारे भारत में या केवल रूस में, केवल हर जगह कुछ अच्छी चीजें हैं। जहाँ आप जाएं उसको सीखिए, उसको ग्रहण कीजिए। जी एब्सोल्युटली। तो जी बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब आपका, मोहन जी आपका। और धन्यवाद। मैं बहुत खुश हूँ, और मैं जानता हूँ मेरी टीम बहुत खुश है, बहुत ज्यादा। वी वर सरप्राइज्ड बाय योर न्यूज, एंड ऑफ कोर्स वी वर सरप्राइज्ड बिकॉज़ वी आर नॉट दैट एफिशिएंट, राइट? We would try to be. Only the messages that I am receiving from our team is we are saying they're saying our teams is there are students in our teams, बच्चे अभी भी जो पढ़ रहे हैं और काफी एक्टिव हैं सोशली। उनका कहने का है कि let's do a pact, let tappings be a pact with you whenever you come to India, whenever you would be here, we would always be there, and we would love that you come to us, come stay with our families,
and we would like to learn Thank you. Thank you. we would be with you. We would like to be with you. Thank you very much Thank you. Thank Thank you. you. for joining us on Tappings. और टैपिंग्स लाइव के दर्शकों, आज एक और हमारा डिबेट होगा शाम को. उस डिबेट में हम लोग अभी जो हिंदुस्तान की स्थिति है दूसरे देशों के हिसाब से, जहां पे उनको धार्मिक आधार पर चैलेंज किया गया है, उसके विषय में कई लोग अपने अपने पॉइंट्स रखेंगे. वी वुड लाइक यू टू बी विद अस. प्लीज बने रहिए tappings.live में. धन्यवाद.